तो दोस्तों इस लड़की के भाई की बहुत ही ज्यादा तबीयत खराब होती है और उसके इलाज के लिए फिर 10 लाख रुपयों की जरूरत होती है और इस लड़की के पास इतने रुपए नहीं होते हैं कि अपने भाई का इलाज करा सके। तो यह बहुत ही ज्यादा उदास हो जाती है और अपने बॉस के पास आ जाती है और उनसे 10 लाख रुपए मांगने लगती है। तो इसका बॉस इसे रुपए देने से मना कर देता है और वह कहता है कि मेरे बेटे के स्कूल में एक ड्राइंग कंपटीशन है, अगर तुम उसके लिए एक बड़ी सी अच्छी सी पेंटिंग बना दोगी तो मैं तुम्हें 10 लाख रुपए जरूर दूंगा। तो यह बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है और एक ड्राइंग बनाने लगती है और यह लड़की मेहनत करके अंत में एक ऐसी पेंटिंग बना देगी जिसे देख करके आपके होश उड़ जाएंगे। पर उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर और मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप यह वीडियो किस शहर से देख रहे हैं। और यहाँ पर यह लड़की एक अच्छी सी ड्राइंग बनाकर अपने बॉस को दे देती है और उसका बॉस भी बहुत ही ज्यादा खुश हो जाता है।